हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं रवा और सूजी की इडली, बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी। आज हम बनाने वाले हैं रवा इडली, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्पॉन्जी। तो चलिए हमारे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब आप सूजी और रवा से बना सकते हैं मिनटों में बिना दही के इडलीज, वो भी बहुत ही स्पंजी एंड सॉफ्ट। तो लास्ट तक मेरा वीडियो आप जरूर देखिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबा के सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये पूरी तरीके से फ्री है। एक बड़ा बाउल लेंगे और उसमें मैंने डाल दिया है 2 कप रवा। सूजी आपके पास जो भी हो, यहाँ मैंने पतली वाली रवा ली है। आपके पास सूजी हो मोटी वाली तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। बस उसमें हमें सफिशिएंट पानी डालना है और उसके अलावा कुछ भी नहीं। बस पानी को धीरे धीरे मिक्स करिए जिससे कि इसमें लम्स ना रहे और अच्छे से हम स्मूथ बैटर बना कर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, और फिर इसको हम कवर करके रख देंगे बस 5 मिनट के लिए। और हमारी जो सूजी है अच्छे से फूल जाएगी। और फिर हमारा नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो करेंगे। ये देखिए, आपको बस इसी कंसिस्टेंसी में रखना है बैटर को। फिर इसको कवर करके हम रख देंगे 5 मिनट के लिए। अब हमारी सूजी अच्छे से फूल कर रेडी हो गई होगी। उसको चेक कर लेते हैं। अब यहाँ पर अगर आपको सूजी गाढ़ी लगे तो थोड़ा सा पानी डाल के उसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इडली बैटर जैसे कर लीजिए। और फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, क्योंकि हम इसमें फ्रूट सॉल्ट इनो भी डालेंगे, इसीलिए अभी नमक थोड़ा सा कम ही डालें। और फिर हम 1 चम्मच डालेंगे इसमें इनो। और साइड में जब आप इनो डालें तो उस समय आपका जो स्टीमर है जिसमें आप स्टीम करने वाले हैं उसमें थोड़ा पानी डाल के पहले से रख दें, जिससे कि वो थोड़ा सा पहले से गर्म हो जाए उसका पानी। और जल्दी से मिक्स करके हम तुरंत ही अपने सांचों में फैला देंगे अपनी इडलीज को और फिर स्टीम करने रख देंगे 15 मिनट के लिए। इनो डालने के बाद तुरंत आपको ये प्रोसेस करना है। जल्दी से अपने सांचों में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करके और अपने जो बैटर है उसको अच्छे से सारे सांचों में डाल दीजिए और फिर जल्दी से हमें स्टीम करने के लिए रख देंगे। और जो स्टीमर है वो भी आप पहले से पानी डाल के गर्म कर दें, जिससे कि वो प्री हीट हो जाए, थोड़ा सा गर्म हो जाए। और फिर हम इसमें अपनी सारी इडलीज को डाल के तुरंत 10 मिनट के लिए रख देंगे और बन जाएंगी हमारी इडलीज। ये देखिए, अब ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। ये जो मेरा स्टीमर है वो स्टील का है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप बना सकते हैं। एल्यूमिनियम के भी आते हैं, पर मुझे हेल्दियर लगता है स्टील, इसीलिए मैं स्टील में ही बनाती हूँ। और आप भी ट्राई कर सकते हैं, आजकल बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है ये मार्केट में। ये देखिए, हमारी इडलीस कितनी सॉफ्ट एंड स्पंजी बनी है। अब आप भी कभी भी बना कर रेडी कर सकते हैं रवा इडली। और इसको हम निकाल लेंगे ठंडा होने के बाद। अब हमारी इडली अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब किसी नाइफ की हेल्प से हम इसको रिमूव कर लेंगे और आप देखेंगे बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, कितनी अच्छे से जाली बनी हुई है और बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए, और अब आप चटनी के साथ या किसी भी सॉस के साथ या फिर सांभर के साथ क्विक बनाकर रेडी कर सकते हैं हमारी रवा इडलीज को। और सर्व कीजिए गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट, हेल्दी ब्रेकफास्ट। ये देखेंगे आप कितनी सॉफ्ट एंड स्पंजी हमारी इडलीज बनकर रेडी हुई हैं, और वो भी मिनटों में। 15 मिनट के अंदर पूरी हमारी इडलीज बनकर रेडी हो गई है। ये आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट एंड स्पंजी बनी है। अब आप भी बनाकर देखिए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर शेयर कीजिए। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। हमारे सॉफ्ट यमी टेस्टी स्पंजी इडलीज बनकर रेडी है मिनटों में। सर्व कीजिए गर्मा गर्म सांभर चटनी के साथ। अब नेक्स्ट वीडियो में शेयर करने वाली हूँ इंस्टेंट सांभर की रेसिपी, वो भी आप बनाकर रेडी कर सकते हैं मिनटों में, बिल्कुल ऑथेंटिक तरीका। तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।